Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So a lot of people demanded IIM Shillong ka form filling guidelines. Not much hard, but again, there's one question that is pinching everyone that is very well known. So I have my mentee with me, and she'll be sharing her screen and we'll walk through the whole form and see what exactly you need to put, how you put and what you can make better. So are you here, Achal? Yes, I am. Is it visible now? It's visible. Okay. So we'll start with the academic details. Fine, percentage of mark obtained, BCom wagera, theek hai. Do you have any academic break? So academic break kaise hota again? Gap ma concept nahi pata to bata deta hu. If you have graduated, after that you did not work but you choose to prepare for the exam, or let's say you did it for 12 as well, 12 ke baad directly aapne admission nahi leke ek saal kuch dusri padhai ki ya kisi bhi reason ke liye gap liya, usko bhi mention karna hai. Plus if you were to academic break isme bola hai, usme job bhi aayega. So basically now this is again your academics that is coming into play. So job ke baad bhi agar aapne kuch abhi gap liya hai to you might consider mentioning it. However, it is a gray area. Wo academic gap technically to nahi hai, but क्योंकि MBA is yet to start, but it's always safe to say yes because it does not really make a difference. So, do you have an academic gap, Achal? Yes, I graduated in 2023, but like I was interning until August, so I can justify it in that way, right? Yeah, so in my yes, like the reason years, obviously, how much you have. If you have graduated in, kya bolte hain, 2023, so by the time you join MBA, it will be 1 year gap. So year mein definitely one likhna. And reason I would say be genuine. For example, the reason that I wrote was I was exploring different fields through internship and at the same time preparing for my entrance exam. So very simple. Hum log ke samay shayad character limit tha, 50 characters ka limit tha. Tum log ke samay nahi hai character limit na. एक बार लिख के देखो, जस्ट टाइप ए, पूरा टाइप एनी वन अल्फाबेट, कितना दूर तक जाता है देखो एक बार. हैज इट स्टॉप्ड और यू कैन टाइप मोर? या दिस इज इट. दिस इज इट, राइट? सो सी द कैरेक्टर, इट्स 50 कैरेक्टर्स और सम वर्ड्स मेरे को याद नहीं है, उतना ही था. तो मेक श्योर दैट यू नो you complete whatever you want to say utna ke andar hi bolna hai. Very crucial, very up crisp and to the point. Un logo koi bhi aapse aap pe explanation nahi chahiye, they just want what you are doing. I hope this is clear. Yes, chalo let's move forward. Just a moment, I'll put some number over there. Sure. ठीक है, प्रोफेशनल डिग्री अगर है तो ऑब्वियसली यू कैन राइट इट अकॉर्डिंगली. एंड देन वर्क एक्सपीरियंस के लिए भी इन्होंने अलग प्रॉपरली अलग अलग डब्बे दे दिए. तो अगेन रीइटरेटिंग, इफ यू हैव नॉट सीन प्रीवियस वीडियोस फॉर एनी रीजंस, इफ यू हैव स्टार्टेड इन एन ऑर्गेनाइजेशन इन अ सर्टेन रोल बट यू आर इन अनदर रोल राइट नाउ इन द सेम ऑर्गेनाइजेशन, यू डोंट नीड मल्टीपल बॉक्सेस. सो फॉर एग्जाम्पल यू कैन राइट ABC ऑर्गेनाइजेशन, टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वो तो लिख देना, फिर पोजिशंस हेल्ड. अच्छा, यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दे रखा है, लाइक यू कैन राइट डिफरेंट. सो आंसर कैन यू जस्ट गो एंड सी, डू वी नीड टू राइट, लाइक कैन वी राइट बेस्ड ऑन कॉमा? कॉमा दे के लिख सकते हैं क्या पोजीशन साइड में? लेट्स से GET लिंक टू ग्रेजुएट, GET कॉमा मैनेजर. या वी आर एबल टू राइट, सो यू कैन राइट मल्टीपल रोल्स. स्टार्ट विद द मोस्ट रीसेंट रोल यू हैव, दैट इज इफ यू आर अ मैनेजर राइट नाउ, फर्स्ट राइट मैनेजर, देन राइट GET. सो इट लाइक शोज अ हायरार्की टुवर्ड्स द बैकवर्ड साइड. I hope this is clear. Number of reportees may tell the people who are reporting to you, not who you are reporting to. So it might be possible that you don't have any reportee. It might be possible that you have 10 interns reporting to you if you're in a lower role, or if you're in a manager role, it would be 4 or 5, you know, engineering trainees, graduates, fresh graduates who are reporting to you. So dekh lena accordingly nahi hai and us tarah se likhna. Any doubts, sir, Achal, from your side?
नो ठीक है. लेट्स मूव फॉरवर्ड. ठीक है. मेडिकल फिटनेस. हैव यू सफर्ड क्रॉनिक इलनेस? क्रॉनिक इलनेस मतलब इट्स काइंड ऑफ ऑलमोस्ट नियर टू दैट इलनेस, बट वो तो जब मोस्टली लोग चलो क्रॉनिक इलनेस वाले अगर किए हैं तो कर देना, क्योंकि शिलोंग इज अ वेरी एक्सट्रीम प्लेस एंड द प्लेस वेयर कैंपस इज नॉट रियली वेरी मच नियर टू यू नो वेरी वेल मेडिकल फैसिलिटी, सो दे नो टू नीड द ट्रूथ. एंड डोंट वरी, ट्रूथ लिखने से इट डजेंट मेक अ डिफरेंस कि एडमिशन कैन उसमें प्रॉब्लम होगा. ठीक है. एक्स्ट्रा करिकुलर. ठीक है, नीचे चलते हैं. सी एक्स्ट्रा करिकुलर्स अगेन रीइटरेटिंग, वॉट एवर यू डू इन स्कूल, डिबेट, पोएम, रेसिटेशन, दोज आर को करिकुलर्स. इट मीन्स वो स्कूल कराता है. दिस फिल्टर लाइक दिस वे, वो स्कूल कराता है, स्कूल की अथॉरिटीज रखते रखें, यू कैन पार्टिसिपेट, यू कैन विन देयर एंड दिस एंड दैट. एक्स्ट्रा करिकुलर मतलब तुम्हारा कोर्स तुमको मैंडेट नहीं करता. फॉर एग्जाम्पल मान लो कि एक डिबेट कॉम्पिटिशन हो रहा है, तो वो चाहे कोई भी कर रहा हो, यू हैव टू गो एंड सिट देयर, राइट? अच्छा, यू हैव टू गो एंड सिट एंड लिसन टू देम, अपने दोस्तों के साथ बैठ के सुनो, मजे करो. यस बट अब अगर मान लो एक स्कूल फेस्ट हो रहा है, इज इट नेसेसरी फॉर यू टू अटेंड? नो प्रॉब्ली नो. सो वॉट एवर यू डू इन द फेस्ट बिकम्स एक्स्ट्रा करिकुलर, इट्स नॉट मैंडेटेड. बट को करिकुलर इज इट्स इंक्लूडेड विद योर कोर्स, इज लाइक मैंडेटेड बाई द इंस्टीट्यूशन. तो एक्स्ट्रा करिकुलर्स में वही सब एक्टिविटीज लिखना जो और क्योंकि इसमें दिया है कि कॉलेज लेवल पे किया है, यूनिवर्सिटी पे किया है, डिस्ट्रिक्ट, मतलब स्पोर्ट्स आ जाता है इसमें, फिर आपका कुछ भी इनिशिएटिव होता है. इंटर्न एक्स्ट्रा करिकुलर में नहीं आता, जस्ट लेटिंग यू नो. बट इफ यू डोंट हैव एनी, यू कैन राइट. ठीक है. अवार्ड्स एंड अचीवमेंट्स में, अवार्ड्स एंड अचीवमेंट्स में पार्टिसिपेशन मत लिखा. सो दिस वन थिंग दैट अ लॉट ऑफ पीपल डू इज दैट दे डोंट हैव एनी एज सच अवार्ड्स और अचीवमेंट्स, दे राइट पार्टिसिपेशन, इट्स नॉट एन अवार्ड और अचीवमेंट. तो ट्राई स्किपिंग दैट. अगेन इफ यू डोंट हैव एनी एंड यू फील लाइक नहीं यार मैं उस तो लिखना पड़ेगा, गो एंड एंड टेक दैट टेस्ट. हो सकता है इंटरव्यू में ये बात आ जाए कि यहाँ पे अवार्ड्स या अचीवमेंट्स लिखने बोला था, व्हाई डिड यू जस्ट मेंशन पार्टिसिपेशन? सो इट्स डबल एज स्वॉर्ड. इसके अलावा क्या लेवल तो तुम लोग बता दोगे. इज दिस अबाउट हॉबी लेवल वाला, ऊपर जाना एक बार. एक्टिविटीज लेवल ठीक है. परसुइंग सिंस, परसुइंग सिंस आई डोंट रिमेम्बर, ऐसा कुछ हमारे फॉर्म में तो शायद नया है. बट इफ यू हैव लेट्स से यू आर डूइंग बी प्लान कॉम्पिटिशन्स और यू आर पार्ट ऑफ अ कॉलेज सोसाइटी, तो यू कैन राइट कब शुरू किया था. एंड इस रिमार्क रिमार्क में क्लैरिफाई कर देना चीजों को कि कब खत्म हुआ था या क्या था. बाकी एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट एंड हॉबीज, तो देखो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज और इंटरेस्ट अलग होता है. जैसे मेरे लिए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी एक तरह से हो सकता है मैं कॉलेज में ये सब में पार्ट था वगैरह वगैरह. बट अब आप पर्सनल लेवल पे कुछ करते हो जो आप उनको बताना चाहते हो, जैसे ड्राइंग कर लिया, अनलेस उसमें जैसे मैं यूट्यूब कर रहा हूँ, तो यूट्यूब मेरा ये पर्सनल एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट हुआ. मैं उसके बारे में यहाँ लिख सकता हूँ क्योंकि मैं वहाँ इसलिए नहीं लिख सकता, वो किसी भी हेड के अंदर नहीं आता. द एक्टिविटी इज नॉट डिफाइंड एनी डिफाइंड अंडर एनी पर्टिकुलर लेवल. आई होप दैट इज क्लियर आंसर. तो यस वो चीज ध्यान रखना, यहाँ पे जो अलग अनदर एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट किस चीज में वो लोग मीन किया है, प्लस ऑब्वियसली हॉबीज दैट यू हैव, यू विल राइट, मेक श्योर द हॉबी यू आर राइटिंग यू नो एटलीस्ट लेवल 3-4 तक उसके क्वेश्चंस, एंड यू एक्चुअली डू इट बिकॉज दे विल कैच यू. इफ यू डोंट रियली हैव एन हॉबी बट यू हैव सर्टेन सेट ऑफ इंटरेस्ट कि मैं थोड़ा बहुत रीडिंग कर लेता हूँ, मैं थोड़ा बहुत योगा कर लेता हूँ, मैं थोड़ा बहुत डांस कर लेता हूँ, यू कैन राइट दैट यू डोंट हैव अ हॉबी बट सर्टेन सेट ऑफ इंटरेस्ट. बट इफ यू डोंट हैव वन, डोंट गेट इनटू वन. होप दिस इज क्लियर. यस आई हैव अ डाउट. सो एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट यहाँ पे जो एक्टिविटीज लिखा सो द एक्टिविटी दैट वी राइट वी हैव टू मेंशन द अवार्ड अचीवमेंट लेवल परस्यूइंग सिंस एवरीथिंग अबाउट दैट वन एक्टिविटी राइट एंड देन इन द राइट अबाउट द एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट एंड हॉबीज वी कैन मेंशन मल्टीपल अदर्स. यस. सो द थिंग इज बेसिकली व्हाट दे आर ट्राइंग टू सी, जो भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज कुछ ऐसे होते हैं जो आप पर्सनली करते हो जिसमें आपको कोई अवार्ड अचीवमेंट नहीं मिला उससे मतलब नहीं, बट कुछ है जिसमें यू हैव यू नो वॉन समथिंग टैंजिबल या कुछ दिखा सकते हैं, तो दे आर ट्राइंग टू नो बोथ साइड्स ऑफ यू इन दैट केस. ठीक है. अंडरस्टूड स्कॉलेस्टिक अचीवमेंट्स अगेन इट्स ओनली द वंस दैट यू हैव गॉट ड्यूरिंग योर ड्यूरेशन ऑफ स्टडी,
It includes any scholarships, any awards, any certificate, any appreciation that you have got. For example, मान लो स्कूल में मेरिट स्कॉलरशिप मिला, कॉलेज में मेरिट स्कॉलरशिप मिला, या डीन मेरिट लिस्ट मिला, गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल, फोर्थ, फिफ्थ, टेंथ, कितना रैंक मिला, जिसका आप सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर सकते हो. दे डोंट जनरली आस्क फॉर सर्टिफिकेट बट दे माइट. सो डोंट राइट एनीथिंग दैट इज फेक. यू माइट गेट इन टू ट्रबल इफ यू डोंट हैव एनी. लाइक आई डिड नॉट हैव एनी, आई डिड नॉट राइट एनी, टू बी वेरी ऑनेस्ट. मेरा ये ब्लैंक था. So if you don't have any, it's no pressure to get into it. And I converted Shillong, so I can say that ye compulsory nahi hai. Who am I? So this has to be an essay. It's one of the trickiest question here. I wrote it very personally. Who am I? मैंने बस एक गलती कर दी थी जो obviously मेरे को नहीं पता, मेरे को अभी लगता है वो गलती थी. मैंने last में ये भी लिख दिया था why I am Shillong. लिखने का जरूरत नहीं है. It's something that you need to have for yourself very personal. अपनी लाइफ के बारे में लिखो, चाइल्डहुड से शुरू करो, थोड़ी बहुत बीच में लर्निंग्स लिख दो, फिर अपने स्कूल टाइम पे जाओ, कुछ भी इंटरेस्टिंग चीज है तो लिख दो जो आपको बताने में मजा आ रहा है. फिर कॉलेज के बारे में लिखो, जॉब किया तो जॉब लिखो, कोई अगर मजेदार इंसिडेंट हुआ आपके साथ लाइफ में या कुछ ऐसे दुखद भी हुआ जो आप बताना चाहो, फील फ्री टू राइट इट. सो इट्स अ स्पेस दैट वॉन्ट्स यू टू बी पर्सनल, vulnerable, a bit vulnerable, not very obviously. Sympathy game नहीं खेलना कि भाई मैं वही सब लिखूँ जिससे उनका sympathy मिले. एक दो unfortunate incident सबके life में होते हैं, तो just write it down. About your family, about yourself, school life, college life, something good, something unfortunate, and what you are looking forward to as a person. तो यहाँ पे थोड़ा बहुत short term and long term goal लिख सकते हैं. क्यों? Because it's a part of you. It's a part of what you want to get out of your life, and it's a part of who you are. हाउ इज अ पार्ट ऑफ यू हू यू आर. तो अगर आपका लॉन्ग टर्म गोल है आपको बिजनेस करना है, इसलिए आप एम बी ए करने आ रहे हो, या आप डिसीजन मेकिंग पोस्ट इसलिए आ रहे हो, ठीक है, तो इट्स अ पार्ट ऑफ हू यू आर, यू कैन कंसिडर लाइक दैट. बट पर्सनल सजेशन, मैंने ये किया था, अगेन मैंने ये किया था, मैंने लास्ट में लिख दिया था वाई आई एम शिलोंग, इसमें एक पैराग्राफ इंक्लूड किया था. आई वुड से डोंट राइट. वो लोग अब उतना पढ़ते नहीं, अब पढ़ लिए तो पता नहीं पूछ सकते हैं इज इट अ पार्ट की आई एम शिलोंग, तो मेरी लाइफ में इतना क्या बड़ा पार्ट आ गया कि तुम उसको पूए माई में लिख दिए. This is a space just for you, not for Shillong. So use it accordingly. Any doubts, sir, Achal? No, I actually wanted to ask, in the scholastic achievements portion, can we include co-curricular achievements? Interesting. Like, for example, the German thing might. That I have. Can I? Yeah, you might. So वहाँ पे लिखा हुआ है जैसे position in academic competitions. तो अगेन अकेडमिक कॉम्पिटिशन वही सब होता है, रेसिटेशन, डिबेट, पोएम वगैरह, राइट? ये सब मोस्टली अकेडमिक से ही लिंक्ड है, सो यू कैन ऑलवेज राइट. तो वहाँ ऊपर में एक्स्ट्रा करिकुलर, यहाँ में को करिकुलर एक्टिविटीज में जो जीता है, प्लस अगर कुछ मेरिट्स वगैरह का सर्टिफिकेट मिला है. सेफ स्पेस. थैंक यू फॉर पॉइंटिंग दिस आउट, आई मिस दिस. ठीक है, फिर लास्ट गिव डिटेल्स इफ यू हैव हेल्ड एनी पोजीशन इन स्टूडेंट एसोसिएशन. ये तो वेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है. अगर आपने मल्टीपल जगह होल्ड किया, यू कैन राइट, और यू कैन राइट विच एवर यू वॉन्ट टू टॉक अबाउट द मोस्ट. हु एम आई में भी आप ये लिख ही दोगे शायद. सो इट्स फाइन इफ यू रीइटरेट इट हियर, बिकॉज हु एम आई इतना बड़ा होगा, उसमें कहाँ लिखोगे आप, वो लॉस्ट हो जाएगा. सो यू कैन राइट इट हियर अलग से, एंड इट्स फाइन. इसके अलावा कुछ है? No, it's just showing save and preview, so I think that would be the end, probably. Save and preview. ठीक है, so yeah. I hope Achal, you don't have any doubts. Yes, it is visible. Great. So who am I? Question था. उसमें मैंने 747 words लिखे. You see, I started with a very personal thing. Yeah, I was born on the day of Eid, and so my parents named me Chand, which is true. And by saying Eid का चांद हो गया, so you can always go personal, and this is how it started. It did not come into conversation. I don't know why. I was expecting it should be coming, but theek hai. Uske alawa early stage of life, 12 se 16 ke bare mein likha, ek challenging task ke bare mein likha, 10 mein kitna aaya, 12 mein kitna aaya, usse Xavier's mein gaya, family business ke bare mein thoda sa likha, BCom ke bare mein thoda sa likha, phir ab college life ko thoda sa double down kiya. उसके बाद व्हाट इनिशिएटिव्स आई स्टार्टेड व्हिच इज अगेन अ पार्ट ऑफ माय कॉलेज लाइफ. आई वांटेड टू गिव इट सेपरेट स्पेस बिकॉज मेरे को इसमें एम्फसाइज करना था.
फिर मैंने कुछ कॉम्पिटिशन जो जीते उनके बारे में लिखा, फिर मैंने अपने इंटर्नशिप्स के बारे में लिखा, एंड फिर मैंने अपने वॉलंटियरिंग वर्क के बारे में लिखा, फिर मैंने अपने पैशन के बारे में लिखा. सो यू सी यू हैव अ लॉट ऑफ स्पेस हियर एंड यू कैन राइट लेजिट एवरीथिंग दैट यू वांट. नाउ यहाँ पे मैंने IIM शिलोंग का लिंक दिया. आई डिड नॉट मतलब आई वुड से इट्स बेटर नॉट टू राइट बिकॉज अगेन इट्स अबाउट यू. यू कैन ऑलवेज राइट वाई यू वॉन्ट टू परस्यू एन MBA. आई मीन थोड़ा सा वो चल जाएगा, बट डोंट राइट वाई आई एम शिलोंग. इट्स नॉट योर रेसिपी, इट्स जस्ट वाई हु यू आर एंड वाई यू आर डूइंग वॉट यू आर डूइंग. ठीक है. फिर यस पोजिशन हेल्ड अगेन जो मैंने ऊपर लिखा था सब यहाँ पे लिख दिया है. देर वॉज नथिंग दैट इज चेंज. एक्स्ट्रा करिकुलर हॉबीज एंड इंटरेस्ट, वॉचिंग स्टैंड अप कॉमेडी, प्लेइंग क्रिकेट, सिंगिंग टू रिलैक्स माई माइंड. मतलब वो मैं सेल्फ सिंगर यू बाथरूम सिंगर टाइप. आई नेवर लर्न सिंगिंग. माई हॉबी इज टू टेक लाइक टॉक टू पीपल एंड फॉर्मिंग रिलेशनशिप. नॉट द रिलेशनशिप जो हम लोग का जनरेशन मानता है. रिलेशनशिप इज लाइक हैविंग जस्ट यू नो गेटिंग टू नो इच अदर बेटर इन ऑल सेंस. कोई लड़का हो या लड़की उससे मतलब नहीं. एंड दिस वॉज माई गैप ईयर का ये फॉर 1.5 ईयर्स विच इज द ईयर दैट दे टोल्ड कितना टाइम के लिए. आई एक्सप्लोर्ड थ्रू इंटर्नशिप्स व्हाट आई वांटेड टू डू इन फ्यूचर विच वाज अगेन ट्रू. आई हैड मल्टीपल इंटर्नशिप्स एंड वॉलंटियरिंग व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर माय एग्जाम्स. वेरी ट्रू. नो गैस लाइटिंग, नथिंग क्रिस्प एंड टू द पॉइंट. सो आई होप दीज आंसर्स हेल्प गेट योर पर्सपेक्टिव. इज देयर एनीथिंग दैट आई मिस्ड हियर? नो, जस्ट लाइक आई इट वाज टोल्ड गुड. कि स्कॉलरशिप में मेरे पास कुछ नहीं था तो आई डिड नॉट इवन राइट एन आंसर ऑन दैट फ्रंट. एंड वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज मैंने कौन सा लिखा था मेरे को याद नहीं है. बट इट मस्ट बी समथिंग फ्रॉम द हर्ट या जबोत्सव ओनली. सो दिस इज ऑल अबाउट माई फॉर्म. इफ यू हैव एनी डाउट आर चल फ्रॉम योर साइड और यू नो रिप्रेजेंटिंग एवरी वन एल्स दैट अ स्टूडेंट माइट हैव, feel free to ask or you can always reach out to me on the comments and ask. So, do you have any doubts? No doubt as of now. You explained very clearly. So, yeah. Yeah. So, thank you so much, Achal, for being here. Thank you so much, everyone, for watching this video. If you need any other form filling guidelines, reach out to me on Telegram or comments. And what next you want in the videos, please feel free to comment. I am again procrastinating a bit on HR wala. I'll take it up soon because college mein काफी कुछ चल रहा है. So don't worry. Before February तो पक्का ही रहेगा. पक्का पक्का. So thank you so much again everyone. Good day and all the best for upcoming interviews. Hope you shine as everyone is going to. Thank you Achal. Bye bye. Thank you. Okay.